العاقبة للمتقين، والجنة للمطيعين، والنار للملحدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، شفيع المذنبين، نبينا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين، لا سيما بقية الله في الأرضين، روحي له الفداء وأرواح العالمين. أما بعد، فقد قال الإمام محمد الباقر عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس: الصلاة والزكاة والصوم والحج والولاية، ولم ينادى بشيء كما نودي بالولاية. صلوات قرد محمد وآل محمد. امپلیمنٹ کر لیں. مولا کی دو قسم کی ولایت ہے، ایک ولایت کو کہتے ہیں ولایت تکوینی اور ایک کو کہتے ہیں ولایت تشریعی. ولایت تکوینی آپ سمجھ چکے ہیں کہ جب علم حضوری ہو اور روح میں طاقت حاصل ہو، قدرت تصرف ہو، اس کے ذریعے سے خدا کی مرضی کے مطابق تصرف کرنا، یہ ولایت تکوینی ہے. پھر سے عرض کر رہا ہوں، خدا کی عطا کردہ طاقت ہے، خدا کی مرضی کے ذریعے استعمال کرتے ہیں اور تصرفات انجام دیتے ہیں. اور میں نے کہا کہ یہ جو تصرفات انجام دیتے ہیں، بعض اوقات ہم انہی کو معجزہ یا کرامت بھی کہتے ہیں. اگر یاد ہو آپ لوگوں کو یہ گفتگو کہ اسی کو معجزہ اور کرامت بھی کہتے ہیں. معجزہ یعنی ایک خارق العادت چیز، نہ خارق العلہ. اگر آپ کو وہ بحث یاد ہو جو میں نے یہیں پر کی، خارق العادت امر کا نام ہے، خارق العلہ امر کا نام نہیں ہے. عجیب ہے، ہمارے استاد نے ایک عجیب جملہ کہا. مصیبت یہ ہے ہم سب کی کہ اس دنیا میں رہتے رہتے ہم مختلف چیزوں کی عادت اپنا لیتے ہیں، مختلف چیزوں کے عادی ہو چکے ہیں. مثلا سورج طلوع ہو رہا ہے، غروب ہو رہا ہے، پرندے چہچہا رہے ہیں، اڑ رہے ہیں. دنیا کی مختلف، یہ جو آپ دیکھتے ہیں خداوند متعال نے سورج، چاند، ستارے، یہ سب کچھ بنایا ہے. ان سب کو دیکھنے کی، ان کے ساتھ زندگی گزارنے کی، طلوع ہو رہے ہیں، غروب ہو رہے ہیں، ہمیں عادت ہو گئی ہے. جب ہم پیدا ہوتے ہیں اس وقت ہمیں عادت نہیں ہوتی ہے، اس وقت ان چیزوں کی ہمیں عادت نہیں ہوتی. لہذا بچہ ہر چیز کو تحیر سے دیکھتا ہے، ہر چیز کو حیرت سے دیکھتا ہے. اسے عادت یا انس بہت تھوڑی چیزوں سے ہوتا ہے. ماں باپ سے انس ہے، گھر میں رہنے والے لوگوں سے انس ہے. جیسے ہی کوئی ایسا شخص آئے جس سے زیادہ ملاقات نہیں ہے تو پریشان ہو جاتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ تحیر میں مبتلا ہوتا ہے. پہلی دفعہ جب پنکھا گھومتے ہوئے دیکھتا ہے تو ٹکٹکی باندھ کے دیکھتا رہتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ متحیر ہو گیا ہے، تحیر میں مبتلا ہے، دیکھا چلے جا رہا ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو پہلے نہیں دیکھی تھی. یا مثلاً اگر آپ پاس سے اس کے بلی گزرے، پہلی مرتبہ کوئی جانور گزرے، تو نہایت تعجب سے دیکھتا ہے، کچھ کہتا نہیں ہے، خاموش ہو کے دیکھنا شروع ہو جاتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ اسے یہ دیکھنے کی عادت نہیں تھی. تحیر میں مبتلا ہوگا، حیرت زدہ ہو گیا، یہ کیسی مخلوق پاس سے گزر رہی. لیکن یہی بچہ جوں جوں بڑا ہوتا چلا جاتا ہے، اسے عادت ہو جاتی ہے ہر چیز کی. اسی سورج کے طلوع ہونے کی عادت ہے، یہی ستاروں کے طلوع ہونے کی عادت ہے، ہر چیز اس کی عادت ہو جاتی ہے. جب ہر چیز عادت ہو جاتی ہے اس کی، تو میں نے کیا کہا، معجزہ کسے کہتے ہیں؟ خارق العادت چیز کو. ایک ایسا فعل جو عادتاً نہ ہوتا، نہ یہ کہ ایک ایسا فعل جس کی کوئی علت نہیں ہے، نہیں، اس کی ایک کاز ہے لیکن عادتاً انجام نہیں پاتا. عادتاً کسی نے نہیں دیکھا کہ دیوار میں قالین ہو اور قالین میں شیر ہو اور کوئی کہے باہر نکل کے اسے کھا لو تو وہ کھا جائے. عام طور سے ایسا نہیں ہوتا. یا مثلا حضرت موسیٰ اپنے عصا کو گرائیں اور عصا اژدہا میں تبدیل ہو جائے، عادتاً ایسے نہیں ہوتا. معجزے میں اور جادو میں کیا فرق ہے؟ جادو میں انسان کو ایسا دکھلائی دیتا ہے کہ شاید کوئی چیز بدل گئی ہے،
मसलन जादूगर जादूगरों ने रस्सियां फेंकी और लोगों को ये दिखलाई दिया कि शायद वो सांप में तब्दील, सांप में तब्दील नहीं होता। यानी ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने विलायत तकवीनी के जरिए से उन रस्सियों में तसर्रुफ किया हो। वो तो जादूगर थे, उनके पास विलायत तकवीनी नहीं थी। रस्सियों को नहीं बदला, लोगों की आंखों को धोखा दिया है, लोगों को की आंखों को धोखा दिया। पता नहीं किस तरह के अल्फाज हमारे यहाँ इस्तेमाल भी होते हैं, नजरबंदी और इस तरह के अल्फाज। तो जादू में इस तरह से होता है, हकीकत में तसर्रुफ नहीं होता बल्कि ऐसा दिखलाई देता है कि शायद ऐसा हुआ, लेकिन नहीं, मुअज्जे में ऐसा नहीं होता। मुअज्जे में हकीकत में वजूद में तसर्रुफ किया जाता है। अब आपको तवज्जो हो जाएगी कि जैसे ही उन लोगों ने रस्सियां फेंकी और हजरत मूसा ने अपने असा फेंका और असा अजदहे में तब्दील हुआ और रस्सियों को निगल गया, वो जो एक तवील अरसे से कुफर में मुब्तला थे, बड़े बड़े जादूगर थे, फौरन सजदे में गिर गए। क्यों? इसलिए कि जानते थे जो हमने किया है वो नजर का धोखा है, जो मूसा ने किया है वो तसर्रुफ है। फौरन से महसूस कर गए कि ये मूसा ने एक खारिकुल आदत चीज अंजाम दी, हकीकत में ऐसा हुआ है। सिर्फ धोखा नहीं है, जिस वक्त सूरज को पलटाया है तो धोखा नहीं दिया है, पलटा लिया है। और हमारे दादा मोहतरम फरमाया करते थे कि हकीकत में मुअज्जिज़ा जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का ये नहीं है कि सूरज को पलटा दे, ये मुअज्जिज़ा नहीं है। फिर मुअज्जिज़ा क्या है? कहा देखिए, निजाम शमसी है, सूरज दरमियान में है और तमाम सैयारे उसके इर्द गिर्द घूम रहे हैं। ये शब और रोज कैसे वजूद में आते हैं? जब जमीन घूमती है तो दिन और रात बनते हैं। तो मालूम हुआ कि ये सूरज को पलटाना उसी तरह से शायद ताबीर हो जिस तरह से हम कहते हैं सूरज गुरूब कर रहा है, सूरज तुलू कर रहा है। हालांकि ना सूरज तुलू करता है ना सूरज गुरूब करता है, जमीन घूमती है, एक जगह पर सूरज नमूदार होता है। हमने कहा सूरज ने तुलू किया है, हकीकत में तो सूरज ने तुलू नहीं किया, जमीन का वो रुख उसके सिम्त में आ गया, लिहाजा हमने कहा कि हाँ सूरज तुलू हुआ। तो हकीकत में हरकत किसकी है? जमीन की। मौला ने सूरज को पलटाया, इसका मतलब शायद ये हो कि मौला ने जमीन को वापस घुमाया। मौला ने क्या किया? क्या किया मौला ने जमीन को? वो क्या फरमाते थे? तवज्जो। वो कहते थे कि मौला का मुअज्जिज़ा ये नहीं है कि सूरज को पलटा दिया, मुअज्जिज़ा ये है पलटा दिया और निजाम शमसी धर्म भरम नहीं होने दिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मुहम्मद। ये निजाम शमसी के सैयारे एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, बंधे हुए हैं, हमें नजर नहीं आते इस तरह से, वाइल्ला बंधे हुए। ये जो चांद है जो हमारी जमीन के गिर्द घूम रहा है, आप अगर आजकल मॉडर्न साइंस को भी पढ़ें देखें तो क्या कहते हैं, ऐसे है जैसे दो बॉल्स एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं और घूमते चले जा रहे हैं। खूब कमाल ये है कि जमीन को पलटा दिया जाए, घुमा दिया जाए, या आम ताबीर में सूरज को पलटा दिया जाए, निजाम शमसी धर्म बरम ना हो जाए, अपनी जगह पर बाकी रहे। एक खारिक आदत चीज है, खारिक इल्लत नहीं है। इल्लत क्या है वो मौला बेहतर जानता है, कैसे किया है उसका इल्म मौला को आता हुआ। या हजरत ईसा अलैहि सलाम हेअतुत्तैर को खल्क किया करते थे, मुर्दों को जिंदा कर लेते थे और बहरहाल शिफा दिया करते थे। ये तो ये सारे के सारे उमूर खारिक आदत है। तो हमारे उस्ताद क्या कह रहे थे? कह रहे थे कि ये जो मुअज्जिज़े का नाम है, मुझे ये जुमला उनका बहुत पसंद है, फरमा रहे थे कि ये जो मुअज्जिज़े को कहा ना खारिक आदत, यानी ऐसा काम जो खर्क आदत करे, आदत को तोड़ दे। ये आदत किसके लिए है? सूरज का तुलू होना आदत हो गई, सितारों का तुलू होना आदत हो गई, ये हम लोग हैं जिनके लिए सूरज का तुलू होना आदत है।
एक वली खुदा से पूछ ले जो कहेगा मौजूदे के अलावा कायनात में कुछ नहीं है। दम बदम मौजूदा है, लम्हा ब लम्हा खुदा बंदे मुताल ऐसा कर रहा है कि इंसान की अकल मुतहय्यर हो जाती है। मुअज्जिज़ा है दम बदम, यानी रोजाना सूरज का तुलू होना मुअज्जिज़ा है, रोजाना जमीन का ऐसे हरकत करना मुअज्जिज़ा, यानी एक ऐसा काम है जो मामूली नहीं है। हाँ, हमारे नफूस की कमजोरी की वजह से यह हुआ है कि हमें इनकी आदत हुई है, वरना आदत नहीं है। जब ही तो खुदा ने इसी इख्तिलाफ लैल व नहार को अपनी निशानी करार दे दिया, कहा ये हमारी निशानी है। किन के लिए निशानी? वो लोग जो बेदार हों उनके लिए निशानी है, हम जैसों के लिए नहीं। हम लोगों के लिए तो आदत है, वरना वाकई ताज्जुब की बात नहीं है कि परिंदा हवा में मुअल्लक रहे। खुदा कहता है किसने इसे हवा में मुअल्लक रखा है मेरे अलावा? कायनात का एक एक फेल जो तबीयत का है वो इसी तरह से है। दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले, बस वो जो जिन्हें हम आमतौर से करामात और मुअज्जिज़ात कहते हैं उनके बारे में भी शायद ये कहना दुरुस्त हो कि हमारी निस्बत से मुअज्जिज़ा है अली के लिए मामूली बात है उनके लिए। लेकिन हमारे दोस्त एक नहायत अजीम जुमला कहते थे, एक साहब उनसे मुलाकात हुई, उन्होंने बहुत खूबसूरत जुमला कहा, मुर्दा जिंदा करना कोई बड़ी बात नहीं है, मरहब के सीने पे सवार हो वो जसारत करे उठ जाना बहुत बड़ी बात है। मुर्दा जिंदा करना बड़ी बात नहीं है। अली का कमाल कहाँ है? अली की औज देखनी हो तो बंदगी में नजर आएगी, अली की औज देखनी हो तो मुनाजात में नजर आएगी, जहां गिड़गिड़ा के खुदावंद मुताल से बातें कर रहे हैं। शब जरबत की वहां अली के कमालात नजर आएंगे। नहायत तवाज़ो, जानते हैं कि जो कुछ है उसी का दिया हुआ है, लिहाजा आली तरीन दर्जा मारिफत पर फायज थे, आली तरीन खुजू व खुशू खुदावंद मुताल के मुकाबले में था। बाकी अफराद भी इसी तरह, एक दूसरे की निस्बत भी इसी तरह। जनाब रसूल खुदा होते थे, अली मुर्तजा खामोश रहते थे, अदब के साथ रहते थे। जनाब रसूल, मैं देख रहा था एक जगह पर इमाम हसन अलैहि सलातो व सलाम तशरीफ रखते हों, इमाम हुसैन अलैहि सलाम खामोश रहते थे। या हजरत अब्बास अलैहि सलाम के बारे में, इमाम हुसैन अलैहि सलाम का नाम कैसे लेते थे? या अबा अब्दुल्लाह, या सैयदी, या मौलाय, कैसे बात करते थे इमाम हुसैन अलैहि सलाम की जिसे मारिफत हासिल हो। बाज़ जगहों पे मैंने देखा हजरत मालिक अश्तर जनाब अमीर के सामने खामोश खड़े रहते थे, इसलिए कि मारिफत बहुत औज पर थी। जिसकी मारिफत खुदा बंदे मुताल की नस्बत भी ज्यादा हो जाए वो भी अदब की ज्यादा रियायत करेगा, जिसकी मारिफत अहले बैत की नस्बत ज्यादा हो जाए वो भी अदब की ज्यादा रियायत करेगा, इसलिए कि मारिफत तकब्बुर नहीं देती है, खुजू देती है, खुजू देती है। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम साहिबे विलायत तकवीनी थे, साहिबे विलायत तकवीनी। उस पे एक दलील बाज़ उलमा के नजदीक ये है कि अगर आप चार पांच लोग मुझसे बात करना शुरू हो जाएं या किसी से भी बात करना शुरू हो जाएं तो एक की बात भी समझ नहीं आएगी, आवाजें कान से टकरा रही होंगी लेकिन क्या कह रहे हैं समझ नहीं आएगी। मौला का लकब है बाबुल हवाइज, यानी लाखों लोगों को सुन भी रहे हैं दे भी रहे हैं। ये लाखों करोड़ों लोगों को सुन लेना आम कानों से मुमकिन नहीं है, इसके लिए विलायत जरूरी है, इसके लिए विलायत। और विलायत का बातिन क्या था? इल्म। जितने भी कमालात हैं अगर आप मुझसे पूछें, जो मुझे मालूम है, बहरहाल मुमकिन है खुदा ना करे गलती कर रहा हूं, जितने भी कमालात हैं उनकी असल इल्म है। उनकी असल क्या है? इल्म। कुदरत का असल इल्म है, शजाअत इल्म ही की एक कैफियत का नाम है,
शजाअत में इंसान क्या करता है, बुजदली कब करता है, जब इंसान ये समझे कि भाई फलां जगह अगर खड़ा रहा भाग न गया तो मार आ जाएगा। एक मैदान जंग का मैदान हो वहां पर वो समझते हैं अगर मैं भागा नहीं तो मारा जाऊंगा, ऐसा होता है। खूब हकीकत में क्या है, हकीकत में ये इल्म अगर हो कि मुमकिन है मारा जाऊं मुमकिन है ना मारा जाऊं, खुदावंद मुताल ने अगर ना चाहा कि मारा जाऊं तो नहीं मारा जाऊंगा, अगर ये इल्म और यकीन की कैफियत हो तो बुजदिली नहीं करेगा, भाग नहीं जाएगा। खूब बाकी भी इसी तरह से जो मसलन फर्ज कर लें कि किसी में सखावत पाई जाती हो वहां पर भी इल्म ही है। एक बंदे को ये कामिल यकीन हो मारिफत हो कि ये जो दे रहा हूं ये खुदा मुझे लौटा देगा, कभी बखील नहीं बनेगा। मेरे ख्याल में अगर कमालात को देखा जाए तो सबके सब की बाजगश्त इल्म की तरफ होती है। खुदा की सिफात के बारे में ये कहा गया कि खुदा की तमाम तर सिफात कुदरत और इल्म की तरफ लौटती हैं और इल्म हयात की तरफ। हयात का मतलब भी बहरहाल इल्म कलाम में यही बयान हुआ है, दर्राकुन फ़ालुन। बहरहाल एक दुरूद पढ़ दें, मोहम्मद व आले मोहम्मद तो क्या है कि इल्म है जो वो कुदरत लेके आता है। कैसा इल्म? इल्म हुजूरी, हकायक का इल्म। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अपने बारे में कि जब मैं छोटा था तो रसूल मुझे आगोश में लेते थे, आगोश में लेने के बाद सीने से चिमटाने के बाद, तकरीबन 30 बरस का फासला है दोनों में, अपनी आगोश में लेते थे। जब कुछ खिलाना होता था पहले अपने दहन मुबारक में रखते थे फिर मेरे दहन में डालते थे। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम के बारे में भी यही है, इन्ना अब्बास इब्न अली अलैहिस्सलाम ज़ुक्कल इल्म ज़क्कन। ज़ुक्कल इल्म ज़क्कन का मतलब क्या है? परिंदों की कैफियत का नाम है कि परिंदा जिस वक्त अपने बच्चे को कुछ खिलाता है तो क्या करता है, पहले गजा को नरम करता है अपने दहन में, उसके बाद परिंदा अपने बच्चे के मुंह में रखता है, इसे कहते हैं ज़ुक्कल इल्म ज़क्कन। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम बिल्कुल वही काम जो रसूल खुदा कर रहे थे अब्बास के साथ कर रहे हैं। होता क्या है, करते क्या है, हकीकत में गजा नहीं दे रहे होते, इल्म अता कर रहे होते हैं। ये लुआब ये मामूली बात नहीं है, ये इल्म भी मामूली इल्म नहीं है, किताबों के जरिए से नहीं आता। इल्लतें क्या हैं इसको मुंतकिल करने की, वो भी वही बेहतर जानते हैं, लेकिन यकीन है कि इस लुआब के जरिए से खुद अमीर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे पे रसूल खुदा ने 1000 बाब इल्म के खोले और फिर मैंने उनसे 1000 अबवाब इल्म के खोले। हमारे दादा ने फरमाया, ये जो आप सुनते रहते हैं कि कुएं में जनाब रसूल खुदा ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लुआब दहन अपना गिराया, एक दुरूद पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर, मोहम्मद व आले मोहम्मद। लो आबे दहन जो गिराया तो क्या हुआ, कुएं का पानी पहले खारा था अब मीठा हो गया, तो वो इस तरह से नहीं हुआ कि एक जगह पर पानी जमा हो फिर आप मसलन शहद की एक बाल्टी लाएं और उसमें डाल दें वो खारा पानी अपना जायका बदल दे। उन्होंने कहा नहीं, ऐसे नहीं होता था, यानी ऐसा नहीं है कि पानी खारा है हुजूर ने लुआब डाला और पानी को मीठा कर दिया जैसे शहद डाल के मीठा किया जाता है। कहा फिर क्या है, कहा ये पानी खारा ही क्यों था, ये पानी खारा क्यों था, ये खारा इसलिए था कि खुदावंद मुताल ने जमीन में पानी के मजारी बनाए, रास्ते बनाए, जहां जमा होता है पानी या जहां मौजूद हो जितनी गहराई में, वो लोग जो इस इल्म से मुतखसिस हैं इस इल्म के उन्हें पता है कहां जमा हुआ या कहां से गुजर रहा है, खोद के बोरिंग करके कुआं खोद के निकाल लेते हैं। होता क्या है, जिस रास्ते से पानी चलता हुआ आता है, आया तो जमीन के अंदर ही है ना, जिस रास्ते से चलता हुआ आता है उस जमीन की खसूसियात ले लेता है। मसलन अगर कभी ऐसी जमीन से आए जहां पर नमक ज्यादा है तो अब इस पानी में भी नमक होगा, अगर किसी ऐसी जमीन से होता हुआ आए जहां गंदक ज्यादा है तो अब इस पानी में भी गंदक होगी, जायका आ जाएगा, अगर कोई और मादिन हो तो वो भी पानी में आ जाएगी। आप कुआं खोदेंगे पानी निकालेंगे तो कहेंगे पानी खारा है,
फरमाया करते थे कि हुजूर ने अपना लुआब मुबारक डालकर पानी को मीठा नहीं किया, जमीन की हकीकत को बदल दिया। जमीन की हकीकत मालूम हुआ, एक काम कर रहे हैं, तसर्रुफ कर रहे हैं, इल्लत क्या है वो हमें मालूम नहीं। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम के साथ इसी तरह से इल्म अता हो रहा है, इल्म भी ऐसा जो विलायत लेकर आए अपने साथ। हमारे दादा फरमाया करते थे शबे आशूर को, नौ मुहर्रम को शिमर मलून करबला पहुंचा, शबे आशूर को हमला करना चाहता था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हजरत अब्बास से कहा, इरकब बिनफ्सी अंता या अखी, तुम्हारा भाई हुसैन तुम पे कुर्बान हो जाए, सवार हो जाओ, पूछो क्या माजरा है। क्या खूबसूरत जुमला है, इरकब बिनफ्सी अंता या अखी, हुसैन तुम पे कुर्बान हो जाए। इमाम मासूम किसी पे कुर्बान नहीं होता, लेकिन अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। अब्बास इतने अजीज हैं, तो फरमाते थे जिस वक्त हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम आए तो एक मर्तबा कहा रुक जाओ। कहते ना जाने क्या तासीर थी इस एक लफ्ज में, घोड़े आगे नहीं बढ़ सके, रोक लिया घोड़ों को। लोग कहते हैं अगर हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम को जंग करने की इजाजत मिल जाती तो लश्कर आदा तबाह हो जाता, खत्म हो जाता। नहीं, साहिब विलायत तकवीनी हैं, इरादा करते तो हशर नशर कर देते। लेकिन उम्मत का इम्तिहान कैसे होता, उम्मत की हिदायत का सामान कैसे होता, उम्मत की हिदायत का सामान था, लोगों को झंझोड़ने की जरूरत थी, लोगों को झंझोड़ने की, सब सोए पड़े थे, लोगों को झंझोड़ा गया इस एक शहादत के जरिए से। खैर, तो ऐसी बुलंद शख्सियत है हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम, निहायत अजीम, बाबुल हवाइज है, अबुल किरबा है। अबुल किरबा का मतलब यह है वो शख्सियत जिसकी जिम्मेदारी ये हो कि मश्क उसके पास हो, पानी पिलाने की जिम्मेदारी उनकी थी, या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अता कर दी। अबुल किरबा है, कमरे बनी हाशिम है, निहायत खूबसूरत शख्सियत, जिस वक्त चलते होंगे हुसैन को कितने अच्छे लगते होंगे, कैसे अच्छे लगते होंगे। या काशिफ अल करब अन वजह अल हुसैन, इकशिफ करब बिहक अखीक अल हुसैन। हजरत अब्बास वो शख्सियत हैं जिनके चेहरे को देख के हुसैन गम भूल जाते थे, गम में मुब्तला नहीं होते थे। फिर जनाब सैयदा को देख के जनाब अमीर गम भूल जाते थे, जनाब अमीर को देख के जनाब रसूल खुदा गम भूल जाते थे। अब्बास ऐसी शख्सियत का नाम है जिन्हें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम देखते थे तो हम मुगम भूल जाते थे। या काशिफल कर्ब अन वजहल हुसैन, ए कर्ब को खत्म कर देने वाले, हुसैन के चेहरे से कर्ब खत्म हो जाता था, फिर कर्ब की तो याद नहीं होती थी। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ऐसी शख्सियत, निहायत शुजा, निहायत बहादुर। एक चीज होती है तहव्वुर, एक चीज होती है शजाअत, और एक चीज होती है बुजदली। बुजदली यानी इंसान अकल की बात को ना माने, अकल हाकिम ना हो, समझे कि फुला जरर हो जाएगा, अकल कह रही हो कि डटे रहो, ना डटा रहे मसलन, और छोड़ दे मैदान को। तहव्वुर इंसान एक गजब की शिद्दत वाली हालत रखता हो, जहां फिर एक मरतबा उसकी अकल हाकिम ना हो, हर एक को चीर फाड़ कर देने की ख्वाहिश हो उसके दिल में। गजब नहीं, शजाअत नहीं, शजाअत इन दोनों के दरमियान में है, यानी ऐसी हालत गजब की जहां पर इंसान की अकल हाकिम हो, अकल उसकी हाकिम रहे। बिल्कुल वही कैफियत जो इमाम अली अलैहिस्सलाम को हासिल थी, सवार हुए मरहब के सीने पर, उसने जसारत की है। मौला अपने नफ्स पे इस कदर कवि कंट्रोल रखते हैं कि उसके ऊपर से हट गए हैं। अगर कोई और होता शायद जरबत लगा देता, यानी ये तवज्जो ना करता कि अब जो जरबत चलाई है ये अपने गुस्से में चलाई है, उसकी रजा के लिए नहीं चलाई है। लेकिन अकल को अगर कोई हुकूमत दे तो फिर खुदा ही की रजा के लिए। ऐसे शजा थे, शजात इस कदर ज्यादा थी
और इस कदर बुलंद कामत और कवि थे, बाज लोगों ने कहा है खुदा के जलाल का मजहर थे। बाज उलमा ने कहा जिस वक्त घोड़े पे सवार होते थे कद मुबारक इतना बुलंद था कि दोनों घुटने दोनों जानू घोड़े की गर्दन के बराबर आ जाते थे। किस कदर बुलंद होंगे कि उनकी कदो कामत। लेकिन आगा बहरुल उलूम से किसी ने पूछा आगा ये बतलाइए कि अब्बास का कद तो बहुत बुलंद था, कब्र छोटी सी क्यों है? आगा बहरुल उलूम बेहोश हो गए। जब होश में आए तो कहा गालिबन ये जवाब दिया कि दुश्मन के हौसले बुलंद हो गए थे अब्बास के बाद। शायद जिस तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लाशे को पामाल किया हजरत अब्बास का लाशा पामाल होता रहा, वरना तो किसी में जरूरत नहीं थी मुकाबले के लिए आए। इतने शुजा थे कि सिफीन में इब्ने शासा एक ऐसा शख्स जो कहता है शाम वाले कहते हैं कि मेरा मुकाबला 10,000 सवारों से किया जाए, अपने आप को ऐसा तसव्वुर करता था। सिफीन में जंग मैदान के जंग में आए तो उसके 7 बेटों को यक के बाद दीगर कत्ल किया। सोचे वो पहलवान जो अपने आप को बहुत कुछ समझता हो जब 7 बेटों को कत्ल होते देखेगा किस कदर गुस्से में आएगा मैदान जंग में। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने उसे भी फिन्नार किया। जब उसे फिन्नार कर दिया ना तो एक मरतबा जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने वापस बुलाया। वापस आए तो निकाब उतारा, अस्हाब को पता चला अब्बास गए हुए थे। अब जो निकाब उतारा तो माथे पे पेशानी पे बोसा दिया, कहा अब्बास कहीं तुम्हें नजर ना लग जाए, कहीं तुम्हें नजर ना लग जाए। क्यों? तुम्हें मैंने करबला के लिए संभाला है, तुम्हें मैंने खुदा से मांगा ही करबला के लिए था। जिस वक्त इंतखाब हमसर करना था क्या कह रहे थे अकील अपने भाई अकील अलैहि सलाम से क्या कह रहे थे? उंजुर ली इमरातन मिन फहूल अरब लतलद ली वलदन जुखरन लिल हुसैन, मेरे लिए अरब के बहादुर खानदानों में से खातून का इंतखाब करो। क्यों? ताकि मेरे लिए ऐसा बेटा पैदा हो जो हुसैन के काम आ जाए। हमें किस लिए चाहिए बेटा? हमें अपनी अपनी इसलाह कर लेनी चाहिए, हमें भी सोचना चाहिए और फिर काम करना चाहिए, तरबियत करनी चाहिए कि मुझे बेटा चाहिए जमाने के इमाम के लिए, जिस तरह अली को चाहिए था हुसैन की मदद के लिए। जिस वक्त मुतवल्लिद होते हैं तो क्या कहते हैं? आते हैं हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम को उठाते हैं, गिरिया कर रहे हैं, गिरिया करते चले जाते हैं, बाजुओं पे बोसे दे रहे हैं। पूछा बीबी ने मौला मेरे बच्चे की खैर है? गिरिया कर रहे हैं बाजुओं पे बोसे दे रहे। कहा इसके बाजू मेरे हुसैन की राह लकड़ जाएंगे। ऐसी अजीम बीबी थी जो मौला से कहती थी मेरे नाम से ना पुकारे। जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने मुझे नाम से ना पुकार। लिहाजा फिर कहा जाता था उम्मुल बनीन। 4 बेटे थे। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम खुद मैदान जंग में जाएं शहीदों उससे पहले अपने भाइयों को भेजा था। नहायत अजीम मुमिना वालिदा, उनका जिक्र ना करूं तो शायद जफा हो। जिस वक्त बशीर वापस आया था ना, जब लुटा हुआ काफिला आ गया मदीने, तो आवाज दे रहा था ए लोगों लुटा हुआ काफिला आ गया, लुटा हुआ काफिला आ गया, हुसैन मारा गया। एक मरतबा हजरत उम्मुल बनीन ने देखा तो कहा मेरे हुसैन की क्या खबर है? इसने पढ़ के कहा उम्मुल बनीन, शायद कहा उम्मुल बनीन मेरी तसलियत कबूल करो, तुम्हारा अब्बास मारा गया, तुम्हारे बच्चे मारे गए। एक मरतबा कहा वाय हो मुझे, मुझे पता हुसैन ही है। अजरकुम अल्लाह, कहा इस आसमान के नीचे जो कुछ है मेरे हुसैन पर फिदा हो जाए। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम किस तरह से, एक जरा मुझे तवज्जो करके बताइए। अगर एक बच्चा छोटा सा उसके पैदा होते ही उसके कान में यह आवाज पहुंचे तुम्हें हुसैन के लिए मांगा गया है, थोड़ा सा बड़ा हो फिर कहे तुम्हें हुसैन के लिए मांगा गया,
जवान हो जाए उसके कान में आवाज आ रही हो तुम्हें हुसैन के लिए मांगा है, तुम अली की शजाअत वाले हो तुम्हें हुसैन के लिए मांगा है। जब भाई के जनाजे पे तीर लगे हैं शायद बताया हो तुम्हारी मंजिल करबला है, जब करबला आ जाए तो किस कैफियत में होगा, किस कैफियत में होगा। उसकी पूरी तवज्जो इस तरफ होगी कि मेरे बाबा ने मुझे जिस काम के लिए मांगा था वो वक्त आ गया है, यही होगा। अजीब रिवायत देखिए, अमीर जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अब्बास कयामत के दिन तुम मेरी आंखों की ठंडक होगे। तसव्वुर करें अली की आंखों की ठंडक। हजरत अब्बास क्या कहा फिर? कहा अब्बास अगर कभी पानी पर कब्जा कर लेना ना तो पानी होने से न लगाना। तैयार हो रहे हैं हजरत अब्बास करबला के लिए आमादा हो रहे हैं। आशूर का दिन था, जुहेर बिन कैन आगे बढ़े, आगे बढ़ के कहते हैं अब्बास आपको याद है ना आपके बाबा ने किस लिए मांगा था। अजीब जुमला कहा अतुशज्जिउनी फी मिस्ल हाज़ल यौम, आज के दिन में मुझे जोश दिला रहे हो। एक मर्तबा रिकाबों पर जोर वाला लूट हुई, आज ऐसी जंग दिखलाऊंगा जो कभी ना देखी होगी। किससे कह रहे? खुद जुहैर से जो अरब का पहलवान है, सूरमा है जंगों का, उससे कह रहे हैं ऐसी जंग दिखलाऊंगा आज से पहले किसी ने ना देखी होगी। किस कैफियत में होंगे? अहले बैत को बड़ा सहारा था अब्बास का, बड़ा सहारा था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बड़ा सहारा था मौला अब्बास का, एतमाद करते थे मौला अब्बास अलैहिस्सलाम पे। जब ही तो अब्बास ने जब आवाज दी तो कह रहे थे अब मेरी कमर टूट गई, हुसैन की कमर टूट गई, अल आन इनका सारा ज़हरी। जनाब ज़ैनब को बड़ा एतमाद था हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम। बाज़ उलमा ने पढ़ा कि अली अलैहिस्सलाम ने बताया बीबी को बीबी इसी कूफे में कैदियों के तौर पे आओगी। उन्होंने कहा बीबी कहती है बीबी सोचा करती थी जिसका अब्बास जैसा भाई हो उसे कौन कैद करेगा। बीबी को बड़ा एतमाद था, बड़ा मान था। जिस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खेमे में विदा के लिए आए, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से विदा करना चाहते हैं, मौला गशी के आलम में थे, एक मर्तबा बेदार हुए तो पहचान न सके अपने ही बाबा को, बदल चुका था हुसैन। एक मर्तबा पूछा हबीब किधर हैं? कहा कुतल, शहीद हो गए। मुस्लिम किधर हैं? कद कुतल। एक मर्तबा पूछा मेरा भाई अली अकबर कहाँ है? अपने मुंह से न कह सके मेरा बच्चा मारा गया। जिस जुमले के लिए आपको तकलीफ दिए, जनाबे ज़ैनब पास बैठी थी रो नहीं रही थी। एक मर्तबा पूछा मेरा चचा अब्बास कहाँ है? बीबी के गले में गिर गया। अज़ादारान सैयदुश्शुहदा बड़े मुश्किल मैदानों से गुजरी, इम्तिहानों से गुजरी हमारा हमारी आजादी, लेकिन मैंने कहीं नहीं देखा किसी को आवाज दे रही हूं। मसलन 11 मुहर्रम को जब सबको सवार कर दिया ना बंदे हाथों से, जब अकेली रह गई, कोई महरम नहीं था सवार करने वाला, तने तनहा रह गए, मैंने नहीं देखा अकबर को आवाज दी हो, मैंने नहीं देखा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को आवाज दी। एक मर्तबा फरार का रुख किया, अब्बास मदीने से जा रहे थे तो आपने सवार किया था, आइए देखिए मैं अकेली रह गई हूं, कोई सवार करने वाला नहीं। कोई सवार करने वाला नहीं। एक मर्तबा आए मौला अब्बास इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास, कहा मौला मुझे मैदान जंग में जाने दो,
मौला ने कहा अब्बास तुम मेरे सिपा सालार लश्कर हो, शायद कहा मौला ने लश्कर ही कहा रहा। अजरुकुम अल्लाह, एक मर्तबा अजीब जुमला कहा मकबल में जिक्र हुआ, मौला मेरा दिल बुलंद हो गया, मौला इस दुनिया में रहने की ख्वाहिश नहीं, शायद ये कहना चाहते हूं हुसैन आका अब तमन्ना नहीं रही इस दुनिया में बाकी रहने की। एक मर्तबा मौला ने कहा ठीक है अब्बास, अगर जाते हैं तो जाइए, ये मशक अपने साथ ले जाइए। इताअत हजरत अब्बास, ईमान हजरत अब्बास का यहां से अंदाजा लगाइए, वो जो बचपन से सुनता रहा तुम्हें करबला के लिए संभाल के रखा है। एक मर्तबा इमाम हुसैन ने कहा मश्क ले जाओ, तो एक मर्तबा नहीं कहा मौलाना तो जंग का मुंतजर था, मैं दिखलाना चाहता था कि अकबर को कातिलों से कैसे बदला लिया जाता, जिसने मेरे हुसैन के बच्चों को प्यासा रखा हो अब्बास उससे कैसे इंतकाम। एक मर्तबा नहीं कहा, मेरा दिल कहता है आज अब्बास की जिंदगी का मकसद बदल गया होगा, आज मकसद ये रह गया होगा किसी तरह से थोड़ा सा पानी ले आओ हुसैन के बच्चे प्यासे। अज़रुकुम अल्लाह, हुसैन के बच्चे प्यासे। एक मर्तबा नेजा उठाया, मश्क कांधे पे डाला, फुरात की तरफ चलना शुरू किया, किसी में जुर्रत नहीं थी अब्बास के मुकाबले पे आए, जानता था मारा जाएगा। एक मर्तबा कब्जा किया फुरात पर, मश्क भरा, मेरा दिल कहता है तेजी तेजी से जा रहे होंगे, सोचते होंगे किसी तरह पानी खेमों में चला जाए हुसैन के बच्चे प्यासे। अज़रुकुम अल्लाह, कोई मुकाबले में नहीं आ सकता, एक मर्तबा धोखे से छुपने वार किया, एक बाजू शहीद हुआ अब्बास का बाएं बाजू में कंधे में मश्क लटकाई, हाथ में नेजा, बढ़ते चले जा रहे होंगे, जालिम ने छुप के दूसरा वार किया, मेरे मौला ने मश्क को दांतों से दबोचा, बढ़ते चले जा रहे हो, हुरमला ने कहा मुख्तार से मैं करबला में तीन तीर ऐसे लेके गया था जो जहर में बुझाए हुए, कहा क्या दिया तूने उसका, कहा एक अली असगर के गले में मारा, एक हुसैन के सीने में मारा, एक अब्बास की आंख या सीने में लगा या आंख में लगा, उसे अब्बास बढ़ते चले जा रहे होंगे, एक मर्तबा तीर मश्क में लगना था, मौला ने मकबल का रुख कर लिया। अज़रुकुम अल्लाह, घोड़े पे संभल नहीं पा रहे, एक आलम दीन से किसी ने आके कहा मुझे भेजा गया है ताकि आपको बताओ, हजरत अब्बास कह रहे थे मेरे मसाइब क्यों नहीं बढ़ते, कहा मैं तो अब्बास के मसाइब बढ़ता हूं, कहा क्यों नहीं लोगों को बताते, मैं घोड़े से जमीन पर आया। अज़रुकुम के बल जमीन पे गिरे, बाजुआ ने कहा आंख में तीर बना, हमारी आंख में तिल का गिर जाए कैसे निकालते हैं हाथों से वो जिसके पास उड़े हो। एक मर्तबा तीर को जानों में पिसा, खींचना चाहते हैं, जालिम ने गुर्ज मारा, सर शगाफ्ता हो गया, घोड़े से गिरते गिरते आवाज दी थी ए भाई भाई की खबर लो, उलमा ने कहा आज से पहले तो माला कहते थे, आज भाई यूं कह रहे हैं शायद बीबी की जियारत हुई हो।
अजरकुमल अल्लाह भाई भाई की खबर लो, उधर इमाम हुसैन पुकार अल्लाह इनका सरा जारी, मेरी कमर टूट गई, मकबल की तरफ चलना शुरू किया, चलते चले जा रहे हैं, एक मकाम पे घोड़ा आके रुक गया, मौला ने पीछे देखा, अब्बास का बाजू उठा, मकबल से बाजू को उठाया, सीने से लगा, दूसरे बाजू को उठाया, सीने से लगा, एक मर्तबा सरहाने पहुंचे, सर उठा के शायद गोद में रखा, हजरत अब्बास ने फरमाया, बाजू लम्मा ने इस तरह कहा, आका मेरा सर जमीन करबला पर रख दो, शायद इसलिए आपका जवाब गिरेंगे ना घोड़े से, आपका सर उठाने वाला को बाजुलमा ने कहा, इस मौके पर फरमाया, मौला जब इस दुनिया में आया था आपकी ज़ियारत की थी, मेरी एक आंख में खून है, दूसरी में तीर है, बाजू नहीं है, करना चाहता हूं, मकबल ने कहा एक दरख्वास्त कर डाली, कहो